नमस्कार दर्शकों, मैं सपना मौर्य और मेरे चटपटी रसोई में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आजकल मौसम चेंज हो रहा है। कभी सर्दी, कभी गर्मी, कभी बारिश, कभी धूप, कभी छाँव। ये ऐसे जब चेंज होता है मौसम तो सबके घर घर में, छोटे से लेकर बड़े तक, सर्दी जुकाम बुखार खांसी, इसकी घर घर में शिकायत रहती है, सबको हो जाती है। तो आज मैं ये इसी का काढ़ा लेके आई हूँ। ये 100% ये कारगर काढ़ा है। इसको पीने से आपको तुरंत राहत मिलेगा। तो इस काढ़े को जिस तरह से मैं बताऊंगी, आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। और ये वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्त फ्रेंड्स में इसको अधिक से अधिक शेयर करिएगा। और वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए। और अभी तक मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि इसी तरह नई नई रेसिपी आपको मिलती रहेगी। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं फटाफट इसको बनाना। काढ़ा बनाने के लिए सबसे पहले एक हम बर्तन कोई भी सा ले लेंगे और उसमें ये हम 1 गिलास पानी डाल रहे हैं। ये हमारा पानी 250 ml है। तो अब इसको हम डाल दिए हैं। पानी को हम थोड़ा सा गर्म होने देंगे। पानी हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। तब इसमें हम ये आधा बड़ा साइज का है तेजपत्ता डालेंगे। और ये हम 1 इंच ये दालचीनी का टुकड़ा है, इसको डालेंगे। और ये 2 फूल वाले, इसे देख सकते हैं ये लौंग है, तो फूल वाला ही लौंग का प्रयोग करें। तो हम 2 लौंग डाल रहे हैं। और इसमें ये हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच है अजवाइन। अजवाइन हमारे सर्दी जुकाम के लिए बहुत ही फायदेमंद है, तो उसको ज़रूर डालें। और ये 1 इंच अदरक का टुकड़े को धुल करके कद्दूकस कर ली हूँ। अब इसको डाल देंगे। इसको कद्दूकस करना बहुत ही ज़रूरी है। कद्दूकस करने से जो इसका रस होता है वो पूरे काढ़े में अच्छे से चला जाएगा। और उसके बाद ये एक छोटी हरी इलायची है, इसको इस तरह से हमने इस तरह से खोल दूंगी इलायची को और इसको डाल देंगे। और उसके बाद इसमें हम ये 1/4 चम्मच काला नमक है, इसको भी हम इसी में डाल देंगे। और उसके बाद हम डालेंगे ये, आप देख सकते हैं ये 7 से 8 ये काली मिर्च है। इसको हम इस तरह खड़े नहीं डालेंगे, इसको हम थोड़ा सा क्रश कर लेंगे सिलबट्टे में। तो इस तरह से क्रश करके हम डालेंगे। तो आप देख सकते हैं इस तरह से हमने काली मिर्च को ये क्रश कर लिया है। अब इसको हम इसमें डाल देंगे। और इसके बाद अब इसमें हम एक और इम्पोर्टेंट चीज़ डालेंगे। ये हम थोड़ा सा 1/4 चम्मच से भी थोड़ा सा कम है, ये हल्दी पाउडर डालेंगे। ये सर्दी जुकाम के लिए बहुत ही बढ़िया है। तो इसको डालने के बाद अब इसमें हम 7 से 8 ये तुलसी की पत्तियां हैं, इसको हम इसी में डाल देंगे। और इसके बाद अब इसमें लास्ट इंग्रेडिएंट्स हमारा रह गया, ये गुड़ है। आप अपने स्वाद के अनुसार डालें, जितना आपको मीठा पसंद हो। तो अब इसमें हम गुड़ डाल देंगे। अब इस काढ़े को, इतने सारे चीज़ों को डालने के बाद इसको हम गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। और मीडियम पे ही इसको हम बॉयल होने देंगे अच्छे से। और बॉयल होके तब तक इसको हम बॉयल करेंगे जब तक 1 गिलास जो हम पानी डाले हैं तो उसको आधा गिलास करना है। ये अच्छे से मीडियम टू लो फ्लेम पे ही पकाएंगे, ताकि जितनी सारी मटेरियल हम इसमें डाले हैं सारे चीज़ों का काढ़े में अर्क बढ़िया से चला जाए, ताकि हमको सर्दी जुकाम खांसी बुखार, गले में जो भी खराश है, गले में दर्द है, फेफड़ों में दिक्कत है, तो सारी चीज़ों को ये जो काढ़ा है हमारा बहुत ही ये बेहतर है, बहुत ही आपको ये लाभ पहुंचाएगा। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। तो अब इसको अब हम अच्छे से इस तरह से थोड़ा सा हम मिक्स कर लेंगे और इसको अब हम उबलने देंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये अब हमारा काढ़ा बन करके तैयार है। आप देख सकते हैं बहुत ही कम क्वांटिटी में काढ़ा हमारा दिख रहा है। 1 गिलास पानी का ये आधा गिलास हो गया है। अब गैस का फ्लेम हम बंद करूंगी। इसको पकाने में 10 से 15 मिनट का समय लगेगा, क्योंकि स्लो फ्लेम पे ही इसको पकाना है, ताकि सारी मटेरियल इसमें उसका अर्क चला जाए। तो अब मैं एक सर्विंग कप में इसको मैं इस तरह से काढ़े को छान लूँगी, इस तरह से। तो देखिए फ्रेंड्स, ये काढ़ा बन करके काढ़ा एकदम रेडी है। आप देख सकते हैं कितना कलर भी बढ़िया आया है। और ये पीते ही आपको फर्स्ट
डोज जब एक बार जब काढ़ा पिएंगे उसी से ही आपको 5-10 मिनट के अंदर आपको गले में या सर्दी जुकाम जो भी है आपको इससे एक बहुत राहत मिलेगी। इसको आपको सुबह शाम लेना है आधा कप, ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं लेना है, आधा कप लेना है सुबह शाम। इसको लेने के बाद आपको आधे घंटे तक कुछ और चीज़ें नहीं लेनी है। फ्रिज की तो कोई भी चीज़ें ठंड नहीं लेनी है और ठंडी चीज़ें परहेज रहेगा आपको। और ये काढ़ा पिएंगे तो आपको देखेंगे कि 2 से 3 दिन में आपका सर्दी जुकाम, खांसी, बुखार, जो भी गले में खराश है, सारी चीज़ों में आपको राहत मिलेगी। तो ये नुस्खा आप ज़रूर ट्राई करिएगा। जिस तरह से मैं ये काढ़ा बनाई हूँ इस तरह से आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और कमेंट करके मुझे बताइएगा कि ये काढ़ा कैसा रहा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।